रिया रात को सोने जा रही थी। अचानक अलमारी से आवाज आई, ठक ठक। रिया डर गई और चादर ओढ़ ली। फिर आवाज आई, ठक ठक। हिम्मत करके उसने अलमारी खोली। अंदर उसकी गुड़िया गिरी पड़ी थी। रिया हंस पड़ी और बोली, अरे तुम तो मुझे डरा ही दिया। उस रात रिया चैन से सो गई, लेकिन गुड़िया की आंखें अब भी खुली थीं। अचानक गुड़िया ने हल्का सा हंसने की आवाज की। रिया ने धीरे धीरे आंखें खोलीं और अपने चारों ओर देखा। क्या यह सच में हुआ? उसने सोचा। उसने गुड़िया को देखा और फिर से सोने की कोशिश की, लेकिन गुड़िया की हंसी फिर से गूंज उठी। रिया ने साहस जुटाकर गुड़िया से पूछा, तुम क्यों हंस रही